हेलो गाइस, तो हमारे पास R15 वर्जन 2 मॉडल आया था। गाड़ी एक्चुअली इसके लिए आया था, इसके इंजन से बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा था, जैसे कि देख सकते हैं। तो हम लोग अभी इसका ब्लॉक पिस्टन खोलने वाले, इसके खोलने के बाद बता देंगे इसमें एक्चुअली प्रॉब्लम था क्या। हेलो गाइस, तो हमने R15 वर्जन 2 का इंजन का काम किया है, जो कि इसका ब्लॉक पिस्टन वगैरह नया डाला है। इसके इंजन से बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था और इसका पिस्टन वगैरह सब कुछ चला गया था। तो हम लोग ने अभी ये गाड़ी को फाइनल किया है। तो अभी हम लोग चालू करके गाड़ी को दिखा देंगे। इसका साउंड देख सकते हो कितना स्मूथली साउंड कर दिया। ये देख सकते हैं, इसका इंजन का काम एकदम परफेक्ट हो चुका है अभी।